किसी को ओवरटेक करेगी। ये देख सकते हैं कि वंदे भारत एक्सप्रेस आगरा लखनऊ इंटरसिटी एक्सप्रेस को ओवरटेक करने के लिए, ये देखिए उन्नाव जंक्शन में ओवरटेक करती हुई। और काफ़ी अच्छी स्पीड में ये गाड़ी यहाँ से निकलती हुई, ये देखिए। ओवरटेक कर दिया है 22,426 ने, और ये निकलती हुई प्लेटफॉर्म से। एक मिनट।